BMW पोलो गाड़ी है, जो कि इसमें एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, इसका विंडो से आवाज़ आ रहा है। मेन डोर से भी आपको दिखाता हूँ। ये इसका पैनल मैंने खोला हूँ, इधर एक फिटिंग किया हूँ उसे। चल चालू करो थोड़ा, ये आवाज़ आ रहा है। नीचे करो, ये आवाज़ आ रहा है। अभी जाएगा रिपेयर वाले के पास, जो इसको रिपेयर करता है वही ठीक करके देगा इसको, तब इसका फिटिंग होगा। इग्निशन ऑन करो। यही आवाज़ कर रहा है जो अपडेट हो रहा है। ऊपर नीचे थोड़ा नीचे ना, ये रिपेयर हो गया चुका है। इसका फिटिंग भी कर दिया हूँ। केवल ये अपना मिरर का इधर फिटिंग चल रहा है। अभी आपको दिखाते हैं, देख सकते हो भी मेरा कांच नीचे है। ऊपर लेते हैं भी आवाज़ नहीं आ रहा है, जा रहा है ये नीचे जा रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है। इसके पहले घर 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 कर की आवाज़ आती थी। कंप्लीट है अपना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।